الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون معزز حاضرین جمعہ رمضان المبارک کا آج آخری جمعہ ہے یہ برکت والا مہینہ کب شروع ہوا اور کب اب ہم سے رخصت ہو رہا ہے احساس ہی نہیں ہو رہا ہے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہماری اس مہینے کی عبادتوں کو قبول فرمائے بہت سارے ہمارے بھائی آج کے جمعہ کو الوداع کا جمعہ بولتے ہیں میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ الوداع کے نام سے کوئی چیز ہماری شریعت میں نہیں ہے اور ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پھر سے ہماری زندگی میں ہم کو باحیات رکھے اور پھر ہمیں رمضان ملتا رہے ہمارے لئے کوئی بھی رمضان الوداع کا رمضان ثابت نہ ہو جب تک اللہ تعالیٰ نے زندگی رکھی ہے رمضان کا یہ برکت والا مہینہ ہمیں ملے اور ہم اس کا پورا پورا فائدہ اٹھائیں جیسا کہ اعلان کیا گیا تھا آج ہم دو چیزوں پر آپ کے سامنے گفتگو کریں گے ایک ہے صدقۃ الفطر اور ایک ہے عید الفطر صدقۃ الفطر کیا ہے یہ فرض ہے سنت ہے نفل ہے کیا ہے اس کو سمجھنے کے لیے ایک حدیث اپنے سامنے رکھئے ابو داؤد کتاب الزکاة کی روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر کو فرض قرار دیا ہے طُحْرَةً لِلصَّائِمِ مِنَ اللَّغْوِ وَالرَّفَثِ روزے کی حالت میں روزے دار سے جو غلطیاں ہوئی ہیں جو لغو کام ہوئے ہیں جو بےہودہ کام ہوئے ہیں ان بےہودہ چیزوں سے روزے دار کو پاک کرنے کے لیے وَطُعْمَةً لِلْمَسَاكِينَ اور مسکینوں کو کھانا کھلانے کے لیے فَمَنْ أَدَّاهَا قَبْلَ الصَّلَاةِ تو جو صدقہ فطر کو عید کی نماز کے پہلے ادا کرے فَهِيَ زَكَاةٌ مَقْبُولَةٌ تو اس کا صدقہ فطر اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہوگا وَمَنْ أَدَّاهَا بَعْدَهَا اور جو صدقہ فطر کو عید کی نماز کے بعد ادا کرے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَهِيَ صَدَقَةٌ مِنَ الصَّدَقَاتِ وہ ایک عام صدقہ ہے
इस हदीस से तीन बातें प्रूफ हुई। पहली बात तो यह साबित हुई कि सदके फित्र फर्ज है, कंपलसरी है, वाजिब है, जरूरी है। दूसरी चीज यह साबित हुई कि सदके फित्र का मकसद क्या है, इसकी हिकमत क्या है। मकसद यह है कि रोजे की हालत में हमने खाने से तो अपने आप को बचा लिया, पानी से बचा लिया, बीवी से मिले नहीं, लेकिन जुबान पर हो सकता है कभी कंट्रोल खो दिया हो सकता है नजरों से कभी कोई गलत चीज देख लिया हो सकता है कि रोजे की हालत में कोई ऐसी बात जुबान से निकाल दी जो नहीं निकालना था। तो हमारे रोजे की इन छोटी छोटी गलतियों और कोताहियों को अल्लाह तबारक व तआला सदके फित्र के जरिए माफ कर देगा। एक मकसद तो यह है, और दूसरा मकसद यह है कि ईद हमारा सबसे बड़ा त्यौहार है। अल्लाह ताला ने हमें नवाजा है, हम अच्छे कपड़े पहन रहे, हमारे बच्चे अच्छे कपड़े पहन रहे, हम अच्छी चीजें खा रहे, और हमारे मुआशरे में जो गरीब लोग हैं, जो जरूरतमंद हैं, जो मोहताज हैं, वो बेचारे ईद के दिन लोगों के दर पर जाके भीख मांगे, उनके बच्चों को कोई कपड़ा देने वाला ना हो, उनको कोई खाना देने वाला ना हो। ये इस्लाम जो हमदर्दी और भाईचारा सिखाता उसके खिलाफ है ये बात। इसलिए कहा गया कि सदके फित्र अदा करो ताकि वो गरीब भी तुम्हारे साथ ईद की खुशियों में शरीक हो, उनके बच्चों के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आए, उनके घर में भी नए कपड़े आए, उनके घर में भी अच्छे खाने बने, ये मकसद है। और तीसरी बात इस हदीस से ये प्रूफ हुई कि सदके फित्र को ईद की नमाज के पहले पहले देना है, बाद में देंगे तो नहीं अदा होगा, आम सदका माना जाएगा, सदके फित्र अदा नहीं होगा। अब एक सवाल यह पैदा होता है कि कितना देना है और किसको किसको देना है, किसकी किसकी तरफ से देना है। इसका जवाब बुखारी और मुस्लिम की एक हदीस में मिलता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं, फरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कातल फित्री, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदके फित्र को फर्ज करार दिया है। अला कुल नफ्स मिनल मुस्लिमीन, हर मुसलमान के ऊपर फर्ज करार दिया है। हुर्रिन औ अब्दिन, चाहे वो आजाद हो या गुलाम हो। ज़करिन औ उनसा, मर्द हो या औरत हो। सगीरिन औ कबीरिन, छोटा हो या बड़ा हो। हर मुसलमान के ऊपर सदकतुल फित्र फर्ज करार दिया है अल्लाह के प्यारे नबी ने। साम मिन शईरिन, साम मिन तमरिन औ साम मिन शईरिन, अल्लाह के नबी ने एक सा खजूर या एक सा जौ देने का हुक्म दिया है। चूंकि उस वक्त की खुराक जो थी ज्यादातर खजूर खाते थे लोग, और रोटी आमतौर से जौ की खाते थे, तो इन दोनों चीजों का जिक्र इस हदीस में किया गया, और दूसरी हदीसों में पनीर का जिक्र है, और एक हदीस में किशमिश का जिक्र है। ये तमाम चीजें लोग खाते थे उस जमाने में। तो इस हदीस पाक से एक बात यह मालूम हुई कि हर मुसलमान पर फर्ज है, बच्चे बच्चे के ऊपर फर्ज है, औरत के ऊपर भी फर्ज है, आपकी फैमिली के जितने मेंबर्स हैं सबके ऊपर फर्ज है। और इस हदीस से एक नुक्ता और मिला कि सदके फित्र का जकात से कोई ताल्लुक नहीं है कि आप जकात के जब लिमिट तक पहुंचेंगे तब आपको सदके फित्र देना, ऐसा नहीं है। अगर ईद के दिन और ईद की रात आपकी और आपकी फैमिली के खुराक उनके खाने पीने से जायद रकम है आपके पास, तो आपके ऊपर सदके फित्र फर्ज है। अच्छा, क्या देना है? एक सा अनाज देना है, एक सा जो हम खाते हैं वो देना है। सा किसको बोलते हैं? सा जो होता है ये अरब के अंदर एक पैमाना होता था, नापने वाला, तौलने वाला नहीं, नापने वाला, जैसे हमारे यहां लीटर वगैरह चलता है, तो अरब में इस तरीके की चीजों को भी नाप कर देते थे। सिर्फ लिक्विड चीज को नाप के नहीं देते थे, अनाज को भी नाप कर देते थे। तो उसका एक अंदाजा किया गया कि वो सा कितना वजन के एतबार से कितना होता है, तो एक मोहतात मकदार यह बताएगी कि 2.5 किलोग्राम चावल या 2.5 किलोग्राम गेहूं जो है वो तकरीबन एक सा के बराबर होता है। तो इस हदीस से क्या मालूम हुआ कि सबको देना है, और एक बात यह मालूम है कि एक सा अनाज देना है। अब एक सवाल पैदा हुआ कि कब देना है, कब देना है और कब तक देना है। कब तक देना है ये तो क्लियर हो गया कि ईद की नमाज के पहले पहले देना है, उसके बाद देंगे तो होगा ही नहीं, कबूल ही नहीं होगा अल्लाह ताला के यहां।
अब कब से देना है? तो ईद के दिन का, रमजान के आखिरी दिन का सूरज गुरूब हुआ, सदका फितर फर्ज हो गया। ईद यानी ईद स्टार्ट हो गई, शव्वाल का महीना स्टार्ट हो गया और रमजान के आखिरी दिन का सूरज डूब गया। मान लीजिए कि अगर 29 का चांद होता है तो मेरा ख्याल है कि संडे को गालिबन 29 कंप्लीट हो रही है, तो संडे को इतवार जो आ रहा है, परसों इतवार को अगर चांद हो जाता है तो सदका फितर फर्ज हो जाता है, शुरू हो गया वहीं से। लेकिन सहाबे किराम एक या दो दिन पहले भी दे देते थे। बुखारी की रिवायत है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि सहाबे किराम एक दो दिन पहले भी दे सकते थे। इससे यह मालूम हुआ कि एक दो दिन पहले भी दिया जा सकता है, कोई हरज की बात नहीं। तो यह क्लियर हो गया कि कब से देना है, कब तक देना है। अब एक मसला यह पैदा होता है कि क्या पैसा भी दे सकते हैं? क्या हदीस में तो अनाज का जिक्र है, खाने का जिक्र है, क्या पैसा भी दे सकते हैं? अब बाज़ उलमा तो बहुत सख्त हैं, वो बोलते हैं कि नहीं, पैसा नहीं दे सकते, हदीस में खाने का जिक्र है, खाना ही दे सकते हैं। सऊदी अरब के तकरीबन तमाम उलमा का फतवा यही है, अल्लामा इब्ने बाज़ का, अल्लामा इब्ने उसैमीन का, इन तमाम लोगों का फतवा यही है कि पैसा दिया जाएगा तो कबूल ही नहीं होगा। लेकिन यह बहुत सख्त बात है, इसलिए कि सदक़े फितर का जो असल मकसद बताया गया हदीस में, अगनूहुम अगनूहुम अनिस्सुआल, फकीर और गरीब की मदद कर दी जाए ताकि वो मांगे ना। हम अनाज ही देते जाएंगे, अनाज ही देते जाएंगे तो उसकी सारी जरूरतें पूरी हो जाएंगी। हां, खजूर दे देते और हमारे यहां की खुराक खजूर होती तो चलो ठीक है कि अब उसको कुछ और नहीं लेना है। अब यहां हम उसको गेहूं पर गेहूं दे रहे, आटे पर आटा दे रहे, चावल पे चावल दे रहे, अरे उसके घर सालन क्या बनेगा अल्लाह के बंदे, वो सिर्फ रोटी खाएगा? तो ये अल्फाज बता रहे हैं कि उसकी ऐसी मदद की जाए कि वो किसी का मोहताज ना हो। और एक मसला और याद रखिए कि अल्लाह के रसूल के जमाने में करेंसी अनाज भी होते थे, अनाज को बदल के लोग कपड़ा खरीदते थे, अनाज को बदल के लोग चप्पल खरीदते थे, सामान खरीदते थे। आज वैसा नहीं है, आज हमारी करेंसी नोट है, आज हमारी करेंसी पैसा है। इसीलिए अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का इस सिलसिले में जो मसलक है वो मुझे सबसे सही नजर आता है। वो कहते हैं कि अनाज देना बेहतर और अफजल है, लेकिन अगर सामने वाले की, फकीर की मसलहत और उसका फायदा अगर पैसे में ज्यादा हो तो पैसा भी दे सकते हैं। आज होता क्या है कि हम ये सोच कर कि भाई सुन्नत अनाज ही, हम अनाज ही देते हैं, और वो गरीब करता क्या है, 10 जगह से अनाज मिलता है, अब वो अनाज ले जाके दुकान पे बेचता है, वो इसलिए कि उतने अनाज की उसको जरूरत नहीं है। वो बेचारा इतना गरीब है कि आपसे अनाज ले रहा है तो इसका मतलब कि ऑलरेडी वो इतना गरीब है कि उसके घर में कपड़ा नहीं आया होगा, उसके घर में और चीजें नहीं आई होंगी, तो वो अनाज ले जाके दुकान पे सेल करता है। और कितने में सेल करता है? आप जो 20 का लाते वो बेचारा मजबूरी में 15 में जाके सेल करता है, तो नुकसान है उसका, ना तो उसको पूरी कीमत मिली, ना उसको अनाज ही मिल पाया। इसलिए आज के इन हालात में हम, मेरी अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह के इस मसलक की रोशनी में, मेरा अपना जाती रुझान है और कोई ज़रूरी नहीं कि आप इससे मुत्तफिक हों, दलाइल की रोशनी में मैं इसी को बेहतर समझता हूँ कि अनाज भी दिया जाए, पैसा भी दिया जाए, इस पर सख्ती न की जाए। इसलिए कि आप सख्ती करेंगे तो फिर आपको तौल के नहीं देना है, फिर वही नबी के ज़माने में सा चलता था, वही सा होना, फिर आपको ये तौल के और अंदाजे से नहीं देना है। हमें इतनी सख्ती नहीं बरतनी चाहिए जहां शरीयत में छूट दी गई है। सहाबे किराम ने भी कीमत का एतबार किया है। हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला के जमाने में सहाबे किराम की मेजॉरिटी ने मुल्क के शाम से जो गेहूं आता था, जो एक्सपोर्ट होके मदीने में आता था, उस गेहूं से जो सदका फितर निकालते थे तो वह जनरल सदका फितर का आधा निकालते थे। तो यह बात याद रखिए। अच्छा, अगर औरत प्रेग्नेंट है, पेट में बच्चा है, क्या उसकी तरफ से भी सदका फितर निकालेंगे? कोई जरूरत नहीं है निकालने की, बच्चा पैदा नहीं हुआ है। हां, अगर ईद का दिन शुरू होने के पहले पैदा हो जाता है तो आप उसकी तरफ से सदका फितर निकालेंगे। असल चीजें जिसने रमजान को पाया उसकी तरफ से सदका फितर, जिसने पाया ही नहीं उसको थोड़ी देना है। तो प्रेग्नेंट औरत के हमल की तरफ से, उसके बच्चे की तरफ से नहीं देना है। तो मेरा ख्याल है कि सदका फितर से रिलेटेड तमाम चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी। अब हम आते हैं ईद की तरफ, ईद उल फितर की तरफ।
ईद उल फित्र क्या है? हमारा सबसे बड़ा त्यौहार है। कैसा त्यौहार है ये? इसमें कोई नाच है, कोई गाना है, कोई डांस है, कोई म्यूजिक है, कोई संगीत है, कोई हराम काम है, कुछ नहीं है। ये ईद का त्यौहार तीन चीजों पर मुश्तमिल है। इसके अंदर तीन चीजें हैं। अल्लाह ताला सूरह बकरा में फरमाता है, वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। मेरे बंदो, हमने तुम्हें रमजान का महीना अता फरमाया है, जब रमजान के महीने के तमाम रोजे तुम कंप्लीट कर लो, 29 या 30 रोजे तुम पूरे कर लो, वाले तुकमिलुल इद्दता, जब तुम ये गिनती पूरी कर लो, वाले तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, तो तुम अल्लाह की तकबीर बयान करो, तुम अल्लाह की बड़ाई बयान करो, तुम अल्लाहु अकबर की आवाजें बुलंद करो, तुम अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करो, वलअल्लकुम तशकुरून, और ऐ मेरे बंदो तुम अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करो। पता ये चला कि ये ईद का त्यौहार ये हकीकत में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का एक तरीका है। अय अल्लाह, तूने हमें इतनी ताकत दी, तूने हमें अपनी इबादत करने की तौफीक बख्शी। अय अल्लाह, ये तेरा ही करम था, ये तेरी नेमत थी कि हमने 30 दिन के ये मुश्किल रोजे पूरे कर लिए, हमने रमजान में तरावी की पाबंदी की, हमने ताक रातों में जाग जाग कर इबादत नहीं की। अय अल्लाह, हमने तेरी बारगाह में गिड़गिड़ा के दुआएं की, हमने तौबा की, हमने इस्तिगफार की, हमने कुरान की तिलावत की, इन तमाम इबादतों पर अय अल्लाह हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। उसी शुक्र का नाम है ईद उल फित्र। ईद के दिन नए कपड़े या अच्छे कपड़े पहनना और नहा धो के ईदगाह जाना, अगरचे इस सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्लियर कोई हदीस नहीं मिलती है, लेकिन आपके बहुत प्यारे और बहुत ही अजीम सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से ये रिवायत मिलती है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ईद के दिन ईदगाह जाने के पहले गुस्ल करते थे और अच्छे कपड़े पहनते। तो एक अजीम सहाबी का ये अमल बताता है कि इसकी बुनियाद सुन्नत से है, लिहाजा हमें भी चाहिए कि ईद के दिन अच्छे, जितने अच्छे कपड़े हो सके पहने और नहा धो के ईदगाह जाएं। ईद के दिन जब हम घर से निकलें तो अल्लाह के रसूल की एक सुन्नत ये भी है कि ताक खजूरें खा के निकलें, 3 खजूर खा लें, 5 खा लें, 7 खा लें, ताक खजूरें खा के निकलें। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद के दिन जब भी निकलते थे तो याकुलु तमरात, खजूर खा के निकलते थे, याकुलुहुन्न वित्रा, और ताक खाते थे, 3, 5, 7 ऐसे खाते थे। ईद की नमाज के लिए पैदल जाना सुन्नत है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि ईद की नमाज के लिए पैदल जाया जाए। अब अगर ईद की नमाज बहुत दूर है और दिक्कत और परेशानी है तो हम सवारी के जरिए भी जा सकते हैं। ये सुन्नत बहरहाल इस्तेहबाबी है, अगर हम इस पर अमल करते हैं तो बेहतर है, अमल नहीं करते तो गुनहगार नहीं होंगे। और अल्लाह के रसूल की ये भी सुन्नत है कि ईद की नमाज के लिए जिस रास्ते से जाया जाए तो रास्ता चेंज करके आया जाए। हजरत जाबिर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईद की नमाज के लिए जाते थे तो रास्ता चेंज करके आते और जाते थे। अच्छा, अब ईद की नमाज का वक्त क्या है? हदीसों से यह साबित होता है कि ईद की नमाज का वक्त शुरू होता है जब सूरज निकल के बुलंद हो जाए और एक नेजे के बराबर हो जाए। उलमा ने एक अंदाजे से बताया है कि तकरीबन सूरज के तुलू होने के 10-15 मिनट के बाद यह टाइम शुरू हो जाता है। यह सबसे अफजल टाइम है और अल्लाह के रसूल ससम इसी टाइम पढ़ते थे ईद की नमाज। आखिरी वक्त क्या है? जवाल का वक्त है। जवाल का वक्त जहां से शुरू होता है ईद की नमाज का वक्त खत्म हो जाता है। तो ये बेहतर है, अफजल है, अल्लाह के रसूल की सुन्नत है, हमें बगैर किसी शदीद मजबूरी के इस सुन्नत को नहीं छोड़ना चाहिए। अब मान लीजिए कि अगर ये वक्त 7 बजे हो जाता है तो हमें 7 बजे पढ़ लेना चाहिए और हमें ऐसा माहौल बनाना चाहिए, औरतों को, बच्चों को, सबको फजर बाद ही तैयार करके हमें 7 बजे अगर टाइम हो जाता है तो 10-15-20 मिनट इधर उधर चलता है, लेकिन 7 बजे वक्त हो रहा है और आप 8 बजे पढ़ रहे हैं तो ये गलत है मेरे भाइयों, ये अल्लाह के रसूल ससम की सुन्नत के खिलाफ है। हम अल्हम्दुलिल्लाह कुरान हदीस पे चलने वाले, हमारा हर अमल रिप्रेजेंट करता है कि हम क्या कर रहे हैं, लिहाजा हमारी नमाजों के औकात भी सुन्नत के मुताबिक होने चाहिए, हमें कोशिश यही करनी चाहिए। ये ईद की नमाज अल्लाह के रसूल ससम सहरा में जाके पढ़ते थे।
हमें भी कोशिश करनी चाहिए सहरा में अगर इंतजाम है खुले मैदान में हम पढ़ें, लेकिन हसबे जरूरत इसको मस्जिद में भी पढ़ा जा सकता है, कोई हरज की बात नहीं है। सहरा में जाके पढ़ना ये सुन्नत है। बहुत सारे शहर ऐसे हैं जहां सहरा में पढ़ने का इंतजाम नहीं है, खुले मैदान में जगह मयसर नहीं है, वहां लोग शेड के अंदर भी पढ़ते हैं, मस्जिदों के अंदर भी पढ़ते हैं। तो जो मामला सुन्नत है हमें सुन्नत ही पर अमल करना चाहिए, मजबूरी में ही उसको तर्क करना चाहिए, एक बात। दूसरी बात ये कि मुझे ये मालूम हुआ कि आपके यहां जो जमात की ईदगाह है, ईदगाह के बाहर रोड पर भी नमाज होती है। हमारे बहुत सारे नौजवान भाई ये फतवा दे रहे हैं कि रोड पर नमाज नहीं होती, ईद की नमाज रोड पर पढ़ना हराम है। हमारे नौजवानों को थोड़ा फतवा देने से परहेज करना चाहिए मेरे भाइयों। फतवा देना उलमा का काम है, मुफ्तियों का काम है। हम अहले हदीस हैं, इसका यह मतलब नहीं कि हम फतवा देने के सिलसिले में आजाद हैं। हम किसी की तकलीद नहीं करते, इसका यह मतलब नहीं कि उलमा की कोई इज्जत नहीं, उलमा का कोई मकाम नहीं, हर आदमी अपनी जगह एक आलिम है, इसका यह मतलब नहीं है मेरे प्यारे भाइयों। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, जो इलत लियल अर्ज मस्जिद व तहूरा, पूरी मस्जिद मेरे लिए पाक बनाई गई है, पूरी जमीन मेरे लिए मस्जिद बनाई गई है। जमीन पर कहीं पर भी वक्त के हिसाब से, हालात के हिसाब से आप नमाज पढ़ सकते हैं। वहां मुझे बताया गया कि ईदगाह के ऊपर केस चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, अगर वहां नमाज नहीं होगी तो मुमकिन है कि वो ईदगाह हाथ से चली जाए। यहां मसलहत का तकाजा भी है, जवाज की दलीलें भी मिल रही, आप फतवे दाग रहे, आप फतवे दाग रहे ईद की नमाज को लेकर। इतने इख्तलाफात मुझे मालूम हुए आपके यहां, अलग अलग ग्रुप बन रहे हैं, अलग अलग फिरके बन रहे हैं, क्या तमाशा है ये? ईद की नमाज क्यों हमको इकट्ठे जाके सहरा में पढ़ने का हुक्म दिया गया? इसलिए कि इसमें इज्तिमाईयत है, इसलिए ताकि पूरे गांव के लोग, पूरे मोहल्ले के लोग, पूरे इलाके के लोग जमा हो जाएं, उनके दिलों में एक दूसरे की मोहब्बत पैदा हो, एक दूसरे की इज्जत पैदा हो। जिस त्यौहार की बुनियाद इज्तिमाईयत पर है, जिस त्यौहार की बुनियाद आपस की मोहब्बत पर है, जिस त्यौहार की बुनियाद एक दूसरे से मिलने पर है, आज हमने उस त्यौहार को फितने की बुनियाद बना लिया। मेरे प्यारे भाइयों, ये सारे मामलात के सहरा में जाके पढ़ा जाए, खुले मैदान में पढ़ा जाए, अफजल वक्त में पढ़ा जाए, ये सारे मामलात अल्लाह के रसूल की सुन्नत हैं। और इज्तिमाईयत को बरकरार रखना ये फर्ज है, आप एक सुन्नत के लिए एक फर्ज का गला घोट रहे हैं। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला के बारे में बुखारी शरीफ की रिवायत है, हज के मौके पर वो कसर नहीं करते थे, चार रकात नमाज पढ़ते थे, जोहर की असर की चार रकात पढ़ते थे, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी पढ़ते थे? दो पढ़ते थे, कसर करते थे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद को पता चला, उन्होंने कहा गलत है ये, उनका ये फतवा गलत है, चार रकात अल्लाह के नबी ने कभी हज के दौरान नहीं पढ़ी, कसर किया आपने। लेकिन जब उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला ने नमाज पढ़ाई तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने पीछे जाके चार रकात पढ़ ली। लोगों ने पूछा कि आप कह रहे फतवा गलत है और आप उनके पीछे पढ़ रहे हैं, तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ने कहा कि अल खिलाफ व शर्रुन, इख्तलाफ बड़ी बुरी चीज है, मैं जिसको सही मानता हूं हदीस और कुरान की रोशनी में मैंने बता दिया, लेकिन मैं इज्तिमाईयत का गला नहीं घोटूंगा। मेरे प्यारे भाइयों, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद का यह अमल सुनहरे हुरूफ से लिखे जाने के काबिल है, उन्होंने इज्तिमाईयत को खत्म नहीं होने दिया। अल्लाह के वास्ते ये छोटी छोटी बातों को लेकर आपस में इख्तिलाफ ना करो, पहले ही बहुत सारे मसाइल उम्मत के सामने पड़े हैं। तो ये ईद की नमाज अल्लाह के रसूल की सुन्नत है कि सूरज एक नेजे पर हो जाए तो पढ़ा जाए, यही अफजल वक्त है, इससे टाला ना जाए, कोशिश यही की जाए अफजल वक्त में 15-20 मिनट, जैसा कि मैंने बताया, क्योंकि अब औरतों का भी मसला होता है और अब वो हालात नहीं है, वो जमाना नहीं है, बहुत सारे मसाइल हमारे सामने बढ़ गए, 15-20 मिनट आगे पीछे हो सकता है, लेकिन बहुत ज्यादा ताखिर करना, बहरहाल हमें दूसरों के नक्शे कदम पर नहीं चलना है, हमें यह देखना है कि हमारे लिए बेहतर और अफजल क्या है। कोशिश ये करें कि अव्वल वक्त में नमाज पढ़े। यह नमाज बगैर अजान के पढ़ी जाएगी, बगैर इकामत के पढ़ी जाएगी, दो रकात पढ़ी जाएगी, पहली रकात में 7 मरतबा जायद तकबीरें होंगी, दूसरी रकात में 5 मरतबा जायद तकबीरें होंगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ईद की नमाज के लिए घर से निकलते थे तो आप बआवाज बुलंद तकबीर के कलमात बोलते हुए निकलते थे, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाह अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। तो ये कलमात हमें और आपको भी बआवाज़े बुलंद, औरतें आहिस्ता से पढ़ेंगी, मर्द हजरात बआवाज़े बुलंद घर से निकलते ही बोलना शुरू करेंगे और ईदगाह पहुंचने तक, जब ईद की नमाज जब तक खड़ी ना हो जाए बोलते रहेंगे। ये अल्लाह की तकबीर का ऐलान है, ये हमको करते रहना है। ईद की नमाज और बकरा ईद की नमाज में औरतों को ले जाना कंपलसरी है, जरूरी है,
कोई छूट नहीं है। हजरत उम्मे अतिया रजी अल्लाह ताला ना कहती है, बुखारी और मुस्लिम की रवायत है, उमिरना अन नुखरिजल हुयजा वल अवातिका व ज़वातिल खुदूरी। अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया कि ईद और बकरीद की नमाज में हैज वाली औरतें भी जाएं, शादीशुदा औरतें भी जाएं, कंवारी औरतें भी जाएं। उसके बाद आपने फरमाया वह अमल हुयज, जो औरतें नापाकी के आलम में हैं, हैज के हालत में हैं, यशहदना दावत अल मुस्लिमीन व जमातहुम, वो मुसलमानों की दुआ में शामिल रहेंगी और मुसलमानों की जमात में। देखिए यहां जमात का लफ्ज आया है, ईद की नमाज जमात को रिप्रेजेंट करती है कि हम एक हैं, हम मुत्तहिद हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हैज वाली औरतें जिनके ऊपर नमाज हराम है वो भी जाएं ताकि इस इज्तिमाइयत को साबित करें कि हाँ हम एक हैं, वो दुआ में शामिल हो जो इमाम दुआ करता है। वया तजिल मुसल्लाहुम, लेकिन नमाज से दूर रहेंगे, मुसल्ले से दूर रहेंगे। एक हदीस में बुखारी की, अल्लाह के नबी ने जब यह बात कही तो एक औरत ने कहा अल्लाह के नबी अगर हम में से किसी औरत के पास नकाब ना हो, जिलबाब ना हो, चादर ना हो, तो अल्लाह के नबी ने ना तो यह कहा कि बगैर नकाब के चली जाए और ना यह कहा कि ना जाए। देखिए दोनों बात पर गौर कीजिए, अल्लाह के रसूल ने इसकी भी इजाजत नहीं दी कि कोई औरत बगैर नकाब के चली जाए, बेपर्दगी करे। इस पर भी हमारी माए बहने गौर करें, ईद की नमाज के लिए जाना है मगर सज के समर के अपने मेकअप की नुमाइश करके बेपर्दगी करके नहीं जाना है, शरई हदूद के अंदर रह के जाना है। अगर शरई हदूद के अंदर नहीं जाती हैं तो इससे बेहतर है कि वो घर में बैठी रहे, वो ना जाए। अल्लाह के नबी से पूछा गया कि अगर किसी औरत के पास जिलबाब ना हो, चादर ना हो, नकाब ना हो तो क्या करे, आपने फरमाए लितुल बिसहा उख्तुहा, अपनी बहन से ले ले, अपनी पड़ोसन से ले ले, अपनी सहेली से ले ले, लेकिन नकाब में जाए और जाए, छूट नहीं दी आपने। इसी हदीस से अल्लामा इब्ने उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ने यह इस्तिदलाल किया है कि ईद की नमाज फर्ज है इसलिए कि अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया है, और जब औरतों को दिया है तो फिर मर्दों के लिए भी जरूरी है, लिहाजा ईद की नमाज आप बगैर किसी शदीद मजबूरी के नहीं छोड़ सकते। हाँ, ईद की नमाज अगर बारिश वारिश है, कोई मसला है, आप मस्जिद में भी पढ़ सकते हैं, लेकिन बगैर किसी मजबूरी के मस्जिद में पढ़ना बेहतर नहीं है, बेहतर यही कि उसको बाहर जाके पढ़ा जाए। ईद का त्यौहार खुशी का त्यौहार है और खुशी की कोई लिमिट नहीं है, खुशी की कोई हद नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए तो मदीना के लोग दो त्यौहार मनाते थे जो पहले से मनाते चले आए थे, तो खेलते थे, कूदते थे। अल्लाह के नबी ने पूछा ये क्या है, तो बोले ये त्यौहार है, हम लोग मनाते चले आए हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया अब्दलकुमुल्लाहु बिखैरिम मिन्हुमा, अल्लाह ताला ने इन दोनों त्यौहारों से अच्छा त्यौहार तुम्हें दे दिया है, एक ईद उल फित्र है, एक ईद उल अज़हा है। तो ये खुशी के त्यौहार है मेरे भाइयों, लेकिन खुशी का ये मतलब नहीं है कि आप आजाद हो गए, नाचें गाएं, जुआ खेलें, शराब पिए, हराम काम करें, नहीं मेरे भाइयों। ईद के इस दिन भी हमें और आपको अल्लाह के शरीयत का ही पाबंद रहना है। शैतान आजाद हुआ है, हम नहीं आजाद हुए, शैतान आजाद होता है रमजान जब खत्म होता है और शव्वाल का चांद निकलता है, मगर अफसोस ऐसा लगता है कि जैसे मुसलमान आजाद हुआ है। ईद का चांद निकलते ही सबसे पहले सैलून की तरफ लोग भागते हैं, पहले चिकने होते हैं, पहले अपनी दाढ़ी को खत्म करवाते हैं। रमजान भर नेकी और तकवा के सारे मेयार पूरे कर लिए, जितनी दाढ़ी बढ़ानी थी बढ़ा लिए, अब सबसे पहले इस मुसीबत की जड़ को खत्म करो, जिसको देख के बीवी भी बोल रही है कि तुम मौलाना हो गए क्या, तो सबसे पहले दाढ़ी को खत्म कर रहे लो। मेरे प्यारे भाइयों, ऐसी कोई दलील नहीं है कि रमजान आए तो दाढ़ी छोड़ दो, रोजा रखना है तो दाढ़ी छोड़ दो और रोजा खत्म होते ही दाढ़ी को के ऊपर उस तरह चला दो। लेकिन हां, ईद के दिन खुशी आप मनाइए चाहे हुदूद में रह के, ईद की नमाज पढ़ के एक दूसरे को मुबारकबाद देना भी सहाबे किराम से साबित है। हजरत अबू उमामा बाहिली रजी अल्लाह तआला के बारे में सही सनद से यह रवायत मौजूद है कि सहाबा एक दूसरे को विश करते थे, ईद की मुबारकबाद देते, लेकिन कैसे विश करते थे, तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनका, अल्लाह हमारी नेकी को भी कबूल करे, आपकी नेकी को भी कबूल। क्या विश करने का भी क्या तरीका है, मुबारकबाद देने का भी क्या तरीका है। हम लोग क्या बोलते, सीधे सीधे ईद मुबारक हो, ईद मुबारक को भी बोल सकते हैं, ईद मुबारक हो भी एक दुआ है, ईद मुबारक होगा मतलब ये कि अल्लाह बरकत दे, लेकिन उससे बेहतर जो सहाबा का तरीका है तकब्बल अल्लाह मिन्ना व मिनका, ये हम बोल दें उसके बाद ईद मुबारक को बोल दें। अच्छा, अब क्या होता है कहीं कहीं किसी किसी घर में कि अजनबी औरतों से मुसाफा किया जाता है, खाला की लड़की से मुसाफा हो रहा है, चचा की लड़की से मुसाफा हो रहा है, ईद मुबारक हो,
किसी भी गैर महरम औरत से आप मुसाफा नहीं कर सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, लअन युतअना फी रास अहदकुम बिमखियत बिमखियत मिन हदीदिन, लोहे के हथौड़े से तुम्हारे सर पे मारा जाए ये ज्यादा बेहतर है, तुम किसी औरत को मुसाफा करो उससे बेहतर है ये। लिहाजा किसी ना महरम औरत के साथ मुसाफा करना हराम है। खाला की लड़की ना महरम है, चचा की लड़की ना महरम है, कजिन सिस्टर्स जितनी है सब ना महरम है, उनके साथ आप मुसाफा नहीं कर। ऐसे आप जबानी मुबारकबाद दे दीजिए सलाम करके, लेकिन किसी से हाथ नहीं मिलाएंगे आप। इसी तरीके से ईद के दिन हमारे बहुत सारे भाई फिल्में आती हैं और हाउसफुल होती हैं, कामयाब होती हैं, हमारे ये ईद वाले मुसलमान उसको कामयाब करते हैं। अल्लाह के वास्ते महीने भर की इबादतों पर एक दिन में पानी ना फेर दो मेरे प्यारे भाइयों। मैं इंशाल्लाह आज की रात में जो दर्स दूंगा उसमें इस पर रोशनी डालूंगा कि क्या नेकियों का ये सारा माहौल सिर्फ रमज़ान भर के लिए, कि हम एक महीने के लिए मुसलमान हैं, क्या इसके बाद इस्लाम के तकाजे हमसे ख़त्म हो जाते हैं? मेरे भाइयों, ये तो मुनाफिक का काम है, ये तो अल्लाह के दुश्मन का काम है कि वो कभी अल्लाह का फरमा बरदार हो जाता है, कभी नाफरमान हो जाता है। अल्लाह हमें इस मुनाफकत से बचाए, इस दो रुखी नजरिए से बचाए। और आखिर में मैं ये कहूंगा मेरे प्यारे भाइयों कि ईद का ये त्यौहार हम मुसलमानों का एक बड़ा त्यौहार है, एक अजीम त्यौहार है। दो ही त्यौहार हमारे पास है, उसमें से पहला त्यौहार ये है। इस त्यौहार पर हमारी किसी हरकत से गैर मुस्लिमों को यह नहीं लगना चाहिए कि हम एक उजड़ और एक बदतमीज कौम है। हम ये त्यौहार इंतहाई सुकून के साथ मनाएं, इंतहाई इस्लाम ने जो सादगी हमें दी है उस सादगी को हम रिप्रेजेंट करें। हमारे किसी अमल से भी ऐसा नहीं झलकना चाहिए कि हम अल्लाह के रसूल के मानने वाले नहीं। आप गौर कीजिए, हमारे नबी ने खुशी मनाने का भी कैसा तरीका हमें बताया। सबसे बड़ा त्यौहार चल रहा है, इस्लाम का सबसे बड़ा त्यौहार है और अल्लाह की बड़ाई बयान की जा रही है। लोग ईदगाह की तरफ जा रहे हैं, बीवियों को लेकर जा रहे हैं, बच्चों को लेकर जा रहे हैं और जुबान पर एक ही कलमा है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह, अय अल्लाह तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अय अल्लाह तमाम तारीफें तेरे लिए। गौर करो मेरे प्यारे भाइयों, ये मुसलमान का त्यौहार है, न कोई पटाखा छूट रहा है, न कहीं डांस हो रहा है, न नाच हो रहा है, न गाना हो रहा है। ये तरबियत करने वाले कौन है? ये जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आपने ऐसा त्यौहार हमें दिया है, आपने खुशी मनाने का ऐसा तरीका भी हमें और आपको दिया है कि उस तरीके के अंदर भी कोई गैर इस्लामी चीज नहीं है। जरा आप याद कीजिए अल्लाह के नबी की सीरत का वो वाकया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में दाखिल हो रहे हैं, 10,000 सहाबे किराम को लेकर दाखिल हो रहे हैं, कितना बड़ा दिन है, कितना अजीम दिन है। ये वही मक्का है जहां से मेरे नबी को निकाला गया था, जहां से मेरे नबी को जाना पड़ा था। ये वही मक्का है जहां से निकलने के टाइम अल्लाह के नबी ने मक्का की तरफ आखिरी नजरें डाल के कहा था, ऐ मक्का इन्नके लहब्बुल बिलाद इलैया, ऐ मक्का मुझे पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा किसी शहर से मोहब्बत है तो तुझसे, तू मेरा वतन है, लेकिन ऐ मक्का मैं तुझे छोड़ के जाना नहीं चाहता हूं, मुझे मजबूर किया जा रहा है, मुझे निकाला जा रहा है। आज उसी मक्का में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिहाना शान के साथ आ रहे, जहां आपको मजबूरी में निकाला गया था, 10,000 सहाबे किराम की फौज लेकर अल्लाह के नबी जा रहे। होना तो यह चाहिए था कि सीना अकड़ा होना चाहिए था, होना तो यह चाहिए था कि आंखें फक्र से उठी होनी चाहिए थी, मगर हदीस की किताबें बताती हैं, सीरत की किताबें बताती हैं कि मेरे नबी की नजरें झुकी थी, मेरे नबी की नजरें झुकी थी और मेरे नबी की आंखों से आंसू रवा थे और मेरे नबी की जुबान पर अल्लाह की तकबीर के कलमात थे। यह है मेरे नबी की सीरत और यह है मेरे नबी का अंदाज। मेरे प्यारे भाइयों, हम उस नबी के मानने वाले हैं, उस नबी के हम उम्मती हैं, हमारा खुशी मनाने का तरीका भी ऐसा ही होना चाहिए। हम औरतों को लेकर जाएं, बच्चों को लेकर जाएं, इस खुशी में हम सब शरीक हों। और जैसा कि मैंने बताया, सदक़े फितर का भी मकसद यही है कि गरीबों के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आए। हम अपने पड़ोस में, अपने मोहल्ले में, खानदान में, रिश्तेदारों में देखें कौन। और एक बात ये भी याद रखें, ज़कात के तो 8 मसारिफ हैं। ज़कात के बारे में सूरह तौबा में कहा गया कि अल्लाह की राह में भी दे सकते हैं, कर्जदार को भी दे सकते हैं, फकीर और मिस्किन को भी दे सकते हैं और इसी तरीके से मुसाफिर को भी दे सकते हैं, मगर सदक़े फितर सिर्फ फकीर और मिस्किन को दिया जाएगा।
सदक़े फितर के वो आठ मसारिफ नहीं है, सदक़े फितर आप अपने समाज में देखें, जो गरीब हैं ज़रूरतमंद हैं उनकी आप मदद करें। तो ये चंद अहम बातें थी सदक़े फितर और ईद उल फितर से मुतालिक। अल्लाह ताला से दुआ है इलाहा आलमीन हमको कुरान और हदीस पर चलने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें सही तरीके से सदक़े फितर निकालने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हमारे दिलों में जो एक दूसरे के खिलाफ बुग्ज़ है, अदावत है, नफ़रतें हैं, फितने हैं, अल्लाह उनको दूर करके दिलों को मिला दे, अल्लाह इस जमात की इज्तमाईत को बरकरार रखे, अल्लाह हमें इज्तमाईत की अहमियत को समझने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमारे इस ईद की खुशियों में तमाम मुसलमानों को शरीक होने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह हमारी तरावी को, हमारी नमाज़ों को, हमारी जुमला इबादत को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारी इबादतों को रियाकारी से बचाए, अल्लाह हमारी इबादतों में इखलास पैदा फरमाए, अल्लाह हमारी तमाम इबादतों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए, रब्बुल आलमीन हमारी माओ बहनों ने भी जो इबादतें की हैं, जो मेहनतें की, अल्लाह उनको कबूल फरमा, अल्लाह हमारे रातों को जागने को कबूल फरमा, अल्लाह हमारे सदका खैरात ज़कात और जो भी हमने अपने मालों को अल्लाह की राह में कुर्बान किया है, ऐ अल्लाह तो उनको हमारी नजात का जरिया बना दे। ऐ अल्लाह आज रमज़ान के इस आखिरी जुमा में, इस साल के इस रमज़ान के इस आखिरी जुमा में हम तुझसे दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह इस रमज़ान में हमने जो भी इबादत की है परवरदिगार, ये टूटी फूटी इबादत तू अपने करम से कबूल फरमा ले, और ऐ अल्लाह फिर तू हमें तौफीक दे ज़िंदगी में एक और रमज़ान आए और फिर हम इसी खुशू और खुजू के साथ और इसी इखलास के साथ फिर तेरी इबादत करें और तेरी नजात के मुस्तहिक बने। ऐ अल्लाह तू हम सबको जहन्नम की आग से आज़ाद कर दे। ऐ अल्लाह कद्र की रात में, शब कद्र में हमने जो इबादत की है, अभी एक ताक रात बाकी है, ऐ अल्लाह उस एक ताक रात को भी हमें उसका सही हक अदा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह ईद के बाद भी नेकी के इन कामों पर हम सबको बरकरार रहने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे नौजवानों को जो नमाज की पाबंदी शुरू किए हैं, जो गलत कामों से इस महीने में दूर रहे हैं, ऐ अल्लाह नेकियों का ये सिलसिला उनको रमज़ान के बाद भी बाकी रखने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह फ़लस्तीन के, सीरिया के, यमन के और दुनिया के जहाँ भी जिन इलाकों में भी हमारे मुसलमान भाई की जानो माल ख़तरे में है, ऐ अल्लाह तो उन मुसलमान भाइयों की मदद फरमा। ऐ अल्लाह तो दुनिया के हर खित्ते में अपने मुसलमान और मोमिन बंदों पर अपनी रहमतें नाजिल फरमा। ऐ अल्लाह तो दुनिया में अमन सुकून पैदा फरमा और अमन सुकून को ख़त्म करने वाली ताकतों को तू बर्बाद कर दे। ऐ अल्लाह हमारे इस फूल जैसे खूबसूरत मुल्क की भी तू हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क के ऊपर भी आज दुश्मनों की गलत नज़रें हैं, आज हमारे मुल्क के भी अमन चैन को बिगाड़ने की बड़ी कोशिशें हैं, बड़ी साजिशें हैं। ऐ अल्लाह इस मुल्क में रहने वाले तमाम बासियों को आपस में मेल और मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह इस मुल्क में हमारी मस्जिदें और हमारी इबादत खानों पर भी आज दुश्मनों की नजरें हैं, ऐ अल्लाह हम कमज़ोर हैं, तेरे कमज़ोर बंदे हैं, तेरे घर और तेरी मस्जिदों की हिफाजत तू ही करने वाला है। ऐ अल्लाह तू अपनी तमाम मस्जिदों और इबादत खानों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह मुसलमानों के जानो माल की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह जो बीमार हैं उनको शिफा दे दे। ऐ अल्लाह जो कर्ज़दार हैं उनके कर्ज़ों की अदायगी कर दे। ऐ अल्लाह जो बेकसूर कैद में हैं उनको रिहा कर दे। ऐ अल्लाह जो गरीब बेचारे ईद की खुशियों का इंतज़ाम अपने बच्चों के लिए नहीं कर पा रहे, परवरदिगार उनको जायज़ और हलाल तरीके से उनके लिए रोज़ी रोटी का इंतज़ाम फरमा दे। ऐ अल्लाह उनके बच्चों के चेहरे पर भी मुस्कुराहट ला दे। ऐ अल्लाह हम में से जो लोग इंतकाल कर चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं, परवरदिगार तो उनकी बख्शिश और मगफरत फरमा दे। ऐ अल्लाह उनको कब्रों में चैन और सुकून नसीब फरमा। ऐ अल्लाह जो जिंदा है उनको ईमान पर जिंदा रख। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।